मेघालय घूमने आ रहे हो तो ये 10 जगह देखे बिना आप यहाँ से जा ही नहीं सकते। नंबर 1 पे आप देख सकते हैं चिरापुंजी के नोकालीकाय फॉल्स। उसके बाद आप नंबर 2 पे देख सकते हैं डबल डेकर लिविंग रूट ब्रिज। फिर नंबर 3 पे आप बोटिंग कर सकते हैं डोकी रिवर में। उसके बाद आप नंबर 4 पे जा सकते हैं चिरापुंजी के मौसमाई केव्स। फिर नंबर 5 पे आप देख सकते हैं एशियाज क्लीनेस्ट विलेज जो कि है मोलिनोम। उसके बाद आप नंबर 6 पे इसी गांव में देख सकते हैं रिवायर लिविंग रूट ब्रिज। फिर नंबर 7 पे आप देख सकते हैं सेवन सिस्टर वाटरफॉल्स। उसके बाद आप नंबर 8 पे देख सकते हैं वड़ी छोड़ा। फिर नंबर 9 पे आप घूम सकते हैं शिलोंग शहर में जिसमें पुलिस बाजार सबसे फेमस है। और लास्ट में आप नंबर 10 पे देख सकते हैं एलिफेंट फॉल्स शिलोंग। बाकी जानकारी आपको कैप्शन में मिल जाएगी। ऐसी और रील्स देखने के लिए इस पेज को फॉलो जरूर करो।